हेलो दोस्तों, जय हिंद, जय श्री राम, जय बड़ूनाथ। दोस्तों हमारे साथ ऐसे बने रहे। दोस्तों इस समय हम रिया जो कि सिया रिसोर्ट है इस समय मौजूद है, जो कि यानी कि हमारे मित्र की बहन की शादी है, यानी कि हमारी भी बहन हुई। तो दोस्तों इस समय मौजूद है। ये सब जो मित्रगण देख रहे हैं ये संस्कृत विद्यालय में जहाँ हम पढ़े हैं तो वहीं हम लोग साथ रहे हैं दोस्तों। तो हमारे साथ ऐसे बने रहे। जय हिंद, जय श्री राम, जय बड़ूनाथ। दोस्तों हमारे साथ ऐसे बने रहो। और दोस्तों ये हैं तरुण गौतम, बहुत ही हमारे परम मित्र हैं और भी सभी लोग मतलब परम ही हैं। और दोस्तों हमने सोचा आज यहाँ का थोड़ा सीन दिखाया जाए आप लोगों के लिए। तो हमारे साथ ऐसे में कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। जय हिंद, जय श्री राम, जय बड़ूनाथ।